कराची में एंटी नार्कोटिक्स फोर्स के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल मुसरत नवाज मलिक ने गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर से गवर्नर हाउस में मुलाकात की इस मौके पर एंटी नार्कोटिक्स फोर्स सिंध के कमांडर ब्रिगेडियर नूरुल हसन भी मौजूद थे मुलाकात में मंशियात के खात्मे इसमें इस मुबतला अफराद के इलाज मुआवजा एंटी नार्कोटिक्स फोर्स की कारकरदगी दीगर उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर ने कहा कि माशरे को मंशियात जैसी मूजी लानत ऐसी पाक करने और नौजवान नसल को इससे महफूज बनाने के लिए इस घनाव कारोबार में मुलाविस अनासर को हर सूरत कैफे किरदार तक पहुँचाया जाए इस जमन में इंसदाद मंशियात अहम किरदार अदा कर रही है गुज्तर पचास सालों ऐसी आपका एतमाद लिए रूफी प्रॉपर्टीज आपके लिए लाए हैं वही रूफी पर्ल सिटी अपने लिए मुंसखब कीजिए जिंदगी के शहाना रंग तमाम सहूलतें तमाम आइए रूफी पर्ल सिटी। इंटरचेंज के साथ एक सौ बीस एक सौ पचास दो सौ और दो सौ चालीस गज तैयार बैंगलोर पर मुश्तम एक मुकम्मल सिक्योर्ड गेटेड कम्युनिटी लिविंग प्रोजेक्ट ऐसी आसाइशें और सहूलतें जो आपने कभी देखी न सुनी पहले साई जाइए तैयार बैंगलोर देखिए फिर पैसा कीजिए रूबी ब्रदर्स की गोल्डन जुबली ओवरसीज और सबका तमाम मालोटी के लिए दस फीसद का खसूस डिस्काउंट बुकिंग और दीगर तफसी के लिए ईस्ट लैंड मार्केटिंग यू ए एन ट्रिपल वन डबल वन सेवन एट थ्री फोर पाकिस्तान में पहली मरतबा हालात हाजरा के मुख्तर मगर जामे प्रोग्राम खबरों तबसरों के अलावा दीगर समाजी तजारती तफरी मालूमती मजहबी तालीमी, सेहत और बच्चों के प्रोग्राम सिर्फ टी एन एन टीवी पर